तुलसी की पत्तियां खाने के फायदे। नंबर 1, तुलसी की पत्तियों में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाते हैं। अगर आपको सर्दी खांसी है तो तुलसी के पत्ते चबा सकते हैं। नंबर 2, तुलसी को एडाप्टोजेन माना जाता है, जिसका मतलब है कि ये स्ट्रेस लेवल को कम करता है, साथ ही इसके साइड इफेक्ट को भी दूर करता है। नंबर 3, अगर आपको अस्थमा की समस्या है और खांसी आती है तो तुलसी के पत्ते खा सकते हैं, इसमें खांसी में आराम मिलता है। नंबर 4, अगर आपको पेट दर्द, पेट फूलना, एसिडिटी जैसी समस्या है तो तुलसी की पत्तियां इसे दूर करने में मदद करती हैं। नंबर 5, तुलसी में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट बाल और त्वचा के लिए भी अच्छे हैं, इससे बालों को पोषण मिलता है और त्वचा पर चमक आती है। नंबर 6, अगर आपके मुंह में बदबू आती है या अजीब सी स्मेल बनी रहती है तो तुलसी की पत्तियां चबाएं, इससे बदबू दूर होगी और आप फ्रेश फील करेंगे।